हाय फ्रेंड्स, मैं अंकित आप सबका वेलकम करता हूँ आपके अपने यूट्यूब चैनल ऑल अबाउट स्मॉल बर्ड में। आई होप आप सब बहुत अच्छे से होंगे और अपने बर्ड्स का भी बहुत अच्छे से ख्याल भी रख रहे होंगे। सो फ्रेंड्स, आज की जो वीडियो का टॉपिक होने वाला वो होने वाला मेरे जावा बर्ड्स की कॉलोनी के ऊपर। मैंने एक जावा बर्ड्स की कॉलोनी बनाई थी। मैंने फ्रेंड्स आपको बताया था जब मैं अपना नया सेटअप बना रहा था, मैंने वो कॉलोनी बनाई थी। आज उस कॉलोनी के बारे में बात करेंगे। आप पीछे ही देख सकते हैं, ये रही मेरी कॉलोनी जावा बर्ड्स की। तो आज जो बात करेंगे इस कॉलोनी का साइज़ क्या है, इसमें मैंने कौन कौन से पेयर छोड़े हैं, कितने पेयर छोड़े हैं, इनकी प्रोग्रेस कैसे चल रही है, या कॉलोनी का नाप क्या है, इनकी एज क्या है, बर्ड्स की एज वगैरह के ऊपर बात करेंगे। तो चलिए फ्रेंड्स, देर ना करते हुए वीडियो को शुरू करते हैं। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और पास में बने बेल आइकन को भी दबाइए, ताकि जब भी मैं कोई वीडियो डालूं उसकी नोटिफिकेशन डायरेक्ट आपके मोबाइल या पीसी तक पहुंच जाए और आप हमारी वीडियो देख सके। तो फ्रेंड्स, ये देख सकते हैं, ये है मेरे जावा बर्ड्स की कॉलोनी। जो मैंने जो है ये फ्रिंच बर्ड्स के जो है, ये देखिए फ्रेंड्स, फ्रिंच बर्ड्स की सेपरेट केजेस के ऊपर मैंने इसकी कॉलोनी बनाई है। अगर मैं बात करूँ इसकी लेंथ की, तो यहाँ से और यहाँ तक की जो इसकी लेंथ है ये लगभग 8.5 फीट 8 फीट के ऊपर है, यानी 8.5 फीट आप बोल सकते हो। और इसकी जो हाइट है ये मैंने 4.5 फीट रखवाई है। और इसकी जो चौड़ाई है, ये चौड़ाई मैंने लगभग 2.5 फीट रखवाई है। साथ ही साथ फ्रेंड्स, मैंने इसमें 3 गेट लगाए हैं। ये देख सकते हैं, पहला गेट ये रहा, दूसरा गेट ये रहा और तीसरा गेट ये रहा। ये मैंने गेट इसलिए लगाया है ताकि मैं अपने बर्ड्स को जो है आसानी से सेपरेट कर सकूँ, यानी जब भी इनके बेबीज़ हो या कोई बर्ड बीमार हो तो मैं उनको आसानी से सेपरेट कर सकूं। क्योंकि फ्रेंड्स, ये 8 फुट की कॉलोनी है जिसमें से बर्ड पकड़ना ईजी नहीं होता है। और साथ ही साथ अगर मैं इनकी बात करूं कि मैं इनको फूड्स वगैरह कैसे देता हूं, तो इसके लिए मैंने ये एक छोटा सा केज, छोटा सा गेट बना रखा है जिसमें मैं इनको फूड वगैरह देता हूं। फ्रेंड्स, अभी इनका ऑफ सीजन है बट मैंने फिर भी इनको मटकियाँ दे दी है। आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, इसमें से कुछ पेयर्स जो है उन्होंने नेस्टिंग भी कर ली है, क्योंकि उनकी जो एज है वो लगभग 7.5-8 महीने हो चुकी है। और बाकी जो पेयर्स है उनकी एज भी अभी होने वाली है, यानी वो अभी ब्रीडिंग के काबिल तो नहीं हुए बट उनकी एज भी जो है 5.5-6 महीने हो चुकी है। फ्रेंड्स, मैंने इस कॉलोनी में जो है सिर्फ ब्लैक जावा रखे हैं। इसके साथ ही साथ इसमें 2 पेयर जो है सिल्वर जावा के हैं और 1 पेयर पाइट जावा का भी है। अब साथ ही साथ मैं जो है फ्रेंड्स से इस कॉलोनी में मैंने अभी तक 12 पेयर छोड़ चुका हूँ और इसमें 3 पेयर और छोड़ूंगा, यानी मैं इसमें 15 पेयर की कॉलोनी बनाऊंगा। और एक वाइट की कॉलोनी और बनाऊंगा मैं। वो जो कॉलोनी होगी वो अलग जगह होगी, उसकी भी नोटिफिकेशन, उसकी भी जो अपडेट होगी वो मैं आपको दिखाऊंगा। फ्रेंड्स, ये देख सकते हैं, ये जो है ये मेरे सारे फ्रिंचेस के केजेस है। अगर मैं बात करूँ इस तरफ भी फ्रिंचेस के केजेस है। और अगर बात करें इस तरफ की, तो इस तरफ भी फ्रिंचेस के ये सारे केजेस है, ये देख सकते हैं फ्रेंड्स। और इस तरफ भी ये सारे फ्रिंचेस के केजेस है, ये सारे फ्रिंचेस के केजेस। यानी टोटली ये जो रूम है ये स्पैरो ग्रुप के रूम के लिए मैंने बनाया है, यानी इसमें सिर्फ जावा और फ्रिंचेस ही रहेंगे। अभी जो बात करूं, अभी मेरे पास सिर्फ जेब्रा फ्रिंचेस है और ये जावा मैंने अभी इस स्पैरो ग्रुप में लगाए हैं। आगे जो है मैं इसमें बहुत सारी चेंजेस करता रहूँगा और आपको इनके जो प्रोग्रेस है वो भी दिखाता रहूँगा। आई होप फ्रेंड्स आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।